ये है 4 डोर वर्टिकल रेफ्रिजरेशन, स्टेनलेस स्टील का 7 फीट हाइट है। हमारे यहाँ कमर्शियल किचन के लिए रेफ्रिजरेशन बनाए जाते हैं, जैसे अंडर काउंटर, पिज़्ज़ा मेकलाइन, 2 डोर वर्टिकल, 4 डोर वर्टिकल, रेस्टोरेंट के लिए, कैफ़े के लिए, होटल के लिए, ढाबों के लिए। इस तरीके के सारे रेफ्रिजरेशन कमर्शियल किचन इक्विपमेंट्स बनाए जाते हैं। आपको कुछ इंक्वायरी हो तो हमारे चैनल पे जाके